Hello everyone, myself Avnish Singh. I'm working with Neurology and Sleep Center under supervision of Dr. Manir Bhatia. I'm just going to tell you about my the entire journey as a sleep technician and sleep technologist. I started my career with Lifecare Medical Devices in 2007. So I was working for hospitals and doctors as a sleep technician, as well as also I was handling the equipment demonstration like oxygen, concentrator, ventilator, BiPAP, CPAP. So I worked for 6 years with Lifecare company. And January 2013, I joined to Medanta Hospital with Dr. Himanshu Garg. I worked for 3 years with Dr. Himanshu Garg, with him and in his personal organization, Sleep Cure Solution. So he taught me a lot of regarding sleep scoring and all. In 2015, I joined HCL Healthcare as a lead sleep technologist. I was handling 6 clinics, and there were 3 technicians who is reporting to me. I was doing PFT test also in HCL Healthcare. So I worked 2.5 years with HCL Healthcare, and then I September 2017, I joined to Neurology and Sleep Center with Dr. Manir Bhatia. From 2007 to till I have learned a lot in Neurology and Sleep Center. Dr. Bhatia taught me a lot of thing related to sleep disorders and sleep study scoring. I'm enjoying my life here, and my goal of life is to provide a good services with the quality, and you know, my passion is working in sleep medicine. So that is all from my side. Thank you so much. Hello everyone, myself Arun Kumar, working in Neurology Sleep Center. I live in joint family. My hobby is painting. My medical journey started in 2014 when I came in contact Dr. Himanshu through my neighbor, Mr. Kishan Singh Mehra, who helped me to do sleep study tests and how to score sleep study reports. After completing 1 year, I got golden opportunity to NSC center. I joined the clinic where my profile work was to do sleep study tests, as to score sleep study reports, learned many more things like handling therapy devices, give trial to patients. In front desk, I learned how to communicate, how to deal patients. For this, I want to thanks Dr. Manbir Bhatia and my team members who helped me a lot in this. My profile. In future, my aim is to crack RPSGD exam, so I'm working on it. Thanks. Hello everyone, मेरा नाम उत्साह महामल्लिक है. मैं उड़ीसा के एक छोटे से गांव से एक फार्मर के फैमिली से बिलोंग करता हूँ. आज मैं आपको एक छोटे से गांव से स्लीप टेक्नीशियन बनने का सफ़र के बारे में कुछ बातें मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं. ये शुरुआत हुई उड़ीसा के एक छोटे से गांव से. मैंने अपनी 10th क्लास और मेरे स्कूल लाइफ की क्लासेस 2009 को समाप्त किया. उसके बाद मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में डिप्लोमा किया, जो 2014 को वो समाप्त हुआ. उसके बाद मैं दिल्ली आया. दिल्ली आके स्लीप टेक्नीशियन का कोर्स मैंने स्टार्ट किया 2014 को. मैं एम्स में लेफ्टिनेंट कर्नल डॉक्टर करुणा दत्ता के अंदर फिजियोलॉजी डिपार्टमेंट में स्लीप टेक्नीशियन का ट्रेनिंग ली. उसके बाद मैंने कोर्स करके एग्ज़ाम दिया, जो स्लीप टेक्नीशियन सर्टिफाइड एग्ज़ाम होता है, उसको मैंने क्लियर किया. उसके बाद मैंने
एक साल न्यूरोलॉजी एंड स्लीप सेंटर में ट्रेनिंग ली और मेरी पहली जॉब की शुरुआत 2015 में राजेंद्र प्लेस क्योर मेडिकल में स्टार्ट किया, जो कि एक रेस्पिरेटरी डिपार्टमेंट का मशीन के अंदर वो डीलिंग करते थे। वहाँ मैं एज ए स्लीप टेक्नीशियन का जॉब मैंने स्टार्ट किया था। उसके बाद वहाँ मैंने एक साल काम किया और फिर मैं दोबारा न्यूरोलॉजी एंड स्लीप सेंटर में मैंने जॉब स्टार्ट किया 2017 में। यहाँ एक साल न्यूरोलॉजी स्लीप सेंटर में एज ए स्लीप टेक्नीशियन काम करने के बाद दोबारा मैंने यहाँ जॉब छोड़ के हैदराबाद चला गया। फिर वहाँ 6 महीने मैंने काम किया। उसके बाद वापस फिर मैं न्यूरोलॉजी स्लीप सेंटर में आया। सबसे पहले तो मैं डॉक्टर मनवीर भाटिया को तहे दिल से शुक्रिया कहना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे बार बार अपने ऑर्गेनाइजेशन में अपॉर्चुनिटी देने के लिए डॉक्टर मनवीर भाटिया मैम के साथ काम करके मैंने काफ़ी सारी चीज़ें सीखी, जैसे कि कैसे लोगों से बातें करना है, ख़ास तौर पर अपने स्टाफ से कैसे बात करना है और पेशेंट से कैसे बात करना है, उनको कैसे डीलिंग करना है, और काफ़ी सारे टेक्निकल चीज़ें भी मैंने सीखी है, जैसे कि स्लीप स्टडी के बारे में सीखा है और नीरो के बारे में मुझे सिखाया गया है। यहाँ पे नई चीज़ सीखने के लिए कभी हमें रोका नहीं गया, हमेशा प्रवोक किया कि हमें नया चीज़ सीखे, और हमने काफ़ी नई नई चीज़ें हमने यहाँ पे सीखी हैं, जैसे कि रिसेप्शन में बैठ के पेशेंट को हैंडल करना, कॉल्स लेना, और उसके बाद हम मार्केटिंग में कैसे सेल करते हैं, किस तरीके से सेल करना है, ये सारे स्ट्रेटजी हमें यहाँ पे सीखने को मिला है। एज स्लिप ऐसा नहीं कि एज ए स्लिप टेक्नीशियन की काम है तो हम स्लिप टेक्नीशियन ही काम कर रहे हैं, पर यहाँ पे काफ़ी सारे मल्टी टैलेंटेड काम हमें यहाँ पे सिखाया गया है, तो इसलिए मैं तहे दिल से मैम को शुक्रिया बोलना चाहता हूँ, और मेरे जितने भी सहकर्मी कलीग्स हैं उनसे भी मैं तहे दिल से शुक्रिया कहना चाहता हूँ कि उन लोगों ने हमें इतना साथ दिया। सो थैंक यू सो मच। हाय, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम सुरेश चौरसिया है, मैं गाज़ियाबाद का रहने वाला हूँ और मेरा क्वालिफ़िकेशन है ग्रेजुएट। मैंने ग्रेजुएट कंप्लीट किया है लाजपत राय पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज से, और मेरी जॉइंट फैमिली है। मैंने मेडिकल लाइन स्टार्ट किया था 2014 से, और मैंने यूनिवर्सल हेल्थ के डिवाइसेस में काम किया है। वहाँ पर मेरा एक्सपीरियंस रहा है 3 साल का, और फिर मैंने ज्वाइन किया न्यूरोलॉजी स्लीप सेंटर में। मैं यहाँ पर एक स्लीप टेक्नीशियन हूँ। मुझे यहाँ पर काफ़ी कुछ चीज़ सीखने को मिली है, जैसे कि ट्रेनिंग, सेमिनार, इवेंट्स, एजुकेशन, काफ़ी चीज़ें कुछ सीखने को मिली है, और मेरा यहाँ पर एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है। ऑल सपोर्टिंग ऑल माय टीम काफ़ी सपोर्ट करते हैं मेरे ऑल टीम, और काफ़ी कुछ मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी से काफ़ी बेटर रहा है। थैंक यू सो मच एंड डॉक्टर मनवीर भाटिया मैम।